we recreated the whole Harishchandra Ghat, where we had set up a lot of fires and all that. We created an atmosphere which felt real. So there were very, very minute shots which we shot guerrilla, where we had to show certain bodies, close-up shots of the bodies burning. Apart from that, everything is recreated. Difficulties, yes, it was extremely difficult to shoot because, see, when there's a fire burning, you can't stand like even 2 meters away from it. It's so hot. And the actors had to be so close, take a bamboo stick and shove it in. And they had to behave like as if they've been doing this for like eternity. So with that, the actors and the cam, I mean, sometimes like even You he see. was so close with the camera with them, and we used to feel that, you know, No, the sure. camera's going to melt or something. So those conditions were like, because it was hot and humid at that time when we shot, that and the contrast was shooting the underwaters, the ghat where the kids jump. There it was this problem of the steps being so huge and you have to do up and down and the kids jumping, it's unsafe. That was, I mean, physically draining process of that shoot. But mentally, the most difficult for me was the opening scene. That was very difficult. Because it's an intimate scene and you didn't want to push the actors to a certain level because you wanted not to be sounding sleazy, not to be seeming very subdued also. So it had to give the right impact, and I really blanked out at that point. I went like totally indecisive. The scene, actually, I don't know where to start because you said so many things. The first of all, I think you said thanks for calling us a mainstream film because that's yeah, no, but yeah, it's a compliment for us, I think, because we were trying to make a mainstream film and not an art film, and though it's still, you know, whether it's mainstream or art, ultimately nowadays, or I think probably it never depended or depended on the kind of film, but it depended on the kind of stars you have, and you know, so. But still, I think we were trying to be as less arty as possible and be as much about storytelling as possible. वो एक घुटन जो वो कैरेक्टर जिस घुटन से गुजर रही थी, हमको भी कुछ चाहिए था एज अ राइटर एंड डायरेक्टर. वी नीडेड समथिंग कि जहाँ पे वो कुछ तो जवाब दे या कुछ तो हो उसके साथ. अदरवाइज एक देवी खुद, मतलब ऋचा खुद उतनी परेशान हो गई थी कि एक सीन में जब वो ऑफिस में वो बंदा वो बोलता है उसको, जो ऑफिस में पियोन है, शी केम टू मी फर्स्ट एंड देन टू नीरज सेइंग कि क्या मैं इसको थप्पड़ मार सकती हूँ इस सीन में, बिकॉज आई वॉन्ट समथिंग, आई वॉन्ट टू डू समथिंग. एंड शी इज दैट काइंड ऑफ अ कैरेक्टर. एक्चुअली शी इज दैट काइंड ऑफ अ कैरेक्टर हु कैन, यू नो, जस्ट मे बी स्लैप दैट गाय और डू समथिंग लाइक दैट. शी इज नॉट द वन हु वुड जस्ट टेक इट लाइंग डाउन, जो शुरू से ही उसके साथ था. बट दैट सीम टू अर्ली इन द फिल्म टू गिव हर दैट, हाँ, पर्जिंग और सम काइंड ऑफ रिलीफ और एक स्ट्रेस कम करने वाला. बट एट दैट पॉइंट इट वॉज जस्ट इट एंड इट वॉज नॉट जस्ट हर रिबटल टू द बिग सिटी, यू नो, जो एक अपने दिमाग में एक जो वो रहता है कि हमारे पास कुछ नहीं है. इट्स अगेन एज आई टॉक अबाउट इट इन माई स्टैंड अप कॉमेडी ऑल्सो, दैट वॉट वी कॉल एस्पिरेशन इज एक्चुअली समवेयर इट्स इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स. जो भी चीज़ें हम इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स के साथ लेते हैं, उसको हम स्मॉल टाउन एस्पिरेशन बोल देते हैं, और आजकल उसको एक प्रोडक्ट बेचने का वो अच्छा तरीका हो जाता है कि आपके पास ये नहीं है तो आप ये ले लो, आपके पास ये नहीं है, लेकिन ये एस्पिरेशनल चीज़ है. इट्स नॉट समथिंग विच इज मेकिंग यू, यू नो, अल्टीमेटली दे गिव दैट फीलिंग कि इट्स यू आर इन्फीरियर विदाउट दिस, यू आर इन्फीरियर विदाउट, यू नो, विदाउट फेयरनेस क्रीम और ऑल ऑल दोज प्रोडक्ट्स. तो वो इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स ही कहीं ना कहीं देवी का निकल के आता है, बिकॉज शी थिंक्स दे आर लिविंग द लाइफ शी प्रॉब्ली वुड हैव लिव इफ शी वॉज, यू नो, इफ शी वर इन बॉम्बे और इफ शी वर, यू नो, कोई एक बड़ी जगह में होती, जो कि सच नहीं है एक्चुअली. जो उस मोमेंट में दोनों चीज़ें प्ले कर रही हैं उस सीन में, खास करके दोनों चीज़ें हैं, वो दोनों बात कर रहे हैं, आई डोंट वॉन्ट टू गो बैक टू दैट शेडी होटल, द गर्ल इज सेइंग, विच इज अगेन इन अ वे रिमाइंडिंग देवी ऑफ, यू नो, यू कैन टेक इट दैट वे ऑल्सो, दैट इट्स रिमाइंडिंग हर ऑफ द शेडी होटल शी वॉज इन एंड शी वॉज कॉट बाय कॉप्स. तो वो दोनों चीज़ें उसके दिमाग में प्ले कर रही हैं.
But yeah, on the top, it's simply her rebuttal at somebody, whoever she can now. It's simply जो भी victim होता है वही सबसे पहले oppress करता है दुनिया में. हर जगह वही हुआ है, हर जगह वही system है. It's simply just that moment जहाँ पे उसके पास उतनी सी power है तो वो कर रही है. So it's slightly grey, but it came from Neeraj because of the idea of showing some kind of greyness in her character. We didn't even imagine that this film is going to get made. I think for us, both of us, it was like an escape to go to Banaras, to for us it was that, you know, because we were, of course, we were totally passionate about the script and we wanted to pursue it like a project that we do in academic, and we went ahead with it. And so Phantom was of course a parent company, so they helped me pitch to a lot of financiers. So most of the financiers would end up saying that, you know, अच्छी स्क्रिप्ट है पर ना वो एक मिसिंग है ना. आई कुड अंडरस्टैंड द सबटेक्स्ट दैट कमर्शियल नहीं है. सो इट बिकेम डिफिकल्ट टू एक्सप्लेन पीपल दैट यू नो गाइज आई मीन इट साउंड्स लाइक इट्स अ वेरी डार्क स्क्रिप्ट बट इट वॉज वी वर गोइंग टू मेक इट इन अ वेरी पॉजिटिव वे इन अ वेरी लाइट हार्टेड वे. सो फॉर दैट व्हाट इट वॉज आई थॉट दैट यू नो व्हाई नॉट मेक अ पिच वीडियो. सो बैक देन 2 years बैक आई थिंक राजकुमार राव वाज सपोज टू डू इट. So I took Rajkumar Rao in Banaras. We shot a small promo. I cut it on Udaan ka song Naav. And I used to show it around. So I took that video first to Sundance. And there I had a pitch meeting with a lot of production houses. Sony and all these people. So they all got really excited about, you know, wow, what is this? And then people got interested. Then Manish Mundra happened. Because Varun actually knew him from Aankho Dekhi. And he narrated the story to him. Varun wrote the lyrics of Aankho Dekhi as well and Gangs of Wasseypur. Yeah. Then he narrated the story. The next day, Manish Mundra came and met me. I think we spent about like 5-6 hours together. First we met, we were totally like a financier director relationship. Hello, sir, great man. And then in 10 minutes, he was down to speaking to me in Bhojpuri. So he found the connect and we kind of connected with the same roots and all that. So Manish Mundra was like a great, great blessing to this film and he came on board. And that was the India part of it. And how even, so Guneet had also already come on the project, Guneet and Shan, with Sikhya. So she, last can is when she went to, she pitched it to our now finance producers, Melita Toscanzo-Plonthier. So she and her partner, they read the script and they were very excited. She's actually, ex-wife of a very, very great French producer, very prolific French producer. So she wanted to start a company and she picked this film as per the script. And Pathe and Arte, they both picked this film only based on the script. So we're very excited that first time, I mean, an international distributor coming on board just with the script. I think the first one is a very valid point and it's a, I know like 10 or 15 script flaws in the script, like in the film. Number one is this actually, and this is a completely unresolved thing. We had, like, when I wrote, there were a couple more scenes talking about mother, and then we couldn't shoot them, or there was one we tried to shoot and it didn't actually make it to the final one. So there's some story in your head which you want to put. Sometimes you just can't because of the constraints or because of your own incapability. So that's completely like my fault, actually, that thing which is there. The second one is, I can tell you later why that was there, but it doesn't make any sense now because wo hum baki ka kuch kar hi nahi paaye. The second one, I think, is very, very, I mean, it's very optimistic of you to think कि कोई लड़की वहाँ पे ऐसा कर सकती है, social media को use करके police से लड़ सकती है. I'm not advocating a Bajrangi Bhaijaan type scenario, but at least just try it out. No. I'm saying, look at people who are, you know, who are actually empowered in cities like Bombay, who are actually, you know, for example, journalists and all, जो इतने सारे sexual assault के केस आते हैं और कितने बड़ी-बड़ी जगहों से आते हैं और कितने बड़े-बड़े लोग करते हैं, and people still take a lot of time to actually come out, and even like
डेयर टू इवन टेल देयर फ्रेंड्स, वो बाकी सोशल मीडिया और बाकी तो बहुत मतलब बाद की बात है, अपने दोस्तों को अपने घर वालों को बताने में यहाँ लोगों को बहुत समय लगता है. सो दैट आई थिंक इज वन वेरी ऑप्टिमिस्टिक एंड आई मीन इट्स स्टिल इवन इफ इट्स पॉसिबल वी डिडंट वांट दिस कैरेक्टर टू डू दैट. दैट्स दीपक की कहानी के लिए रिसर्च के लिए हम दोनों गए थे क्योंकि नीरज के पास शुरू में एक आइडिया था जो कि इसने उस पर कुछ दूर से जितना पता था या शायद गूगल किया होगा उससे जितना पता था उतना लिखा था. बट देन वी वेंट टू बनारस और हम लोग एक महीना वहाँ पे रहे और तब हम लोग करीब करीब हर रोज़ ही हम लोग हरिश्चंद्र घाट या मणिकर्णिका घाट, ये दो जो क्रीमेशन घाट हैं वहाँ पे मसान घाट, दोनों पे जाते रहते थे. और शुरू में एज एन ऑब्जर्वर जाते थे, थोड़ा हैंग आउट किया, देखा, वापस आ गए. देन वी स्टार्टेड मेकिंग कॉन्टैक्ट्स, कुछ एक दो लोग थे जो हमको वहाँ अंदर बात कराना शुरू किया उन्होंने, फिर हम इंटरव्यू किया वहाँ पे जो काम करते हैं उन लोगों का, फिर डोम राजा जो बनारस के इस समय हैं कल्लू चौधरी उनके घर हम गए, उनकी एक्चुअली वो हवेली है या महल है, उसको एक्चुअली महल कहेंगे क्योंकि वो राजा हैं, और उनके घर गए, उनका घर देखा, उनके उनका भी इंटरव्यू लिया, उनके घर वालों का भी सबसे बात की, और इस तरह से वी फाउंड सो मैनी डिटेल्स. जो पूरा जो पारी का है कि पारी का क्या सिस्टम होता है, अच्छा वो लोग अपने घर में चूल्हा एक्चुअली हर रोज़ वो उसी से जो शाश्वत अग्नि जो जल रही है उसी से लेते हैं, वो शाश्वत अग्नि एक्चुअली जो उनका कहना है कि वो राजा हरिश्चंद्र के टाइम से जल रही है, विच इज़ आई डोंट नो, हिस्ट्री और माइथोलॉजी को जोड़ना सही नहीं होता है, बट रफली आई थिंक एज पर देयर आइडिया इट्स वी डोंट नो रियली. एंड दैट्स काइंड ऑफ प्रिंसिपल इन राइटिंग, इफ यू डोंट नो द व्यूअर्स विल नेवर नो. You know, so simply don't write it. So this is keep our opportunity to find out you guys are here. No, हमको actually हमको ये भी नहीं पता है कि production वालों ने क्या डाला था, वो भी नहीं मालूम है. कुछ डाला था कि खाली box था, क्या था, we don't know really. और हमने सच में वो बहा दिया, वो किसी को निकालना पड़ेगा गंगा में से. So it was a choice to not disclose it, right? हाँ नहीं हाँ. And about that scene, the जो देवी अंदर गई उसके घर, रामधारी अग्रवाल के घर, in the very first version of the script, that's where the film ends, you know, and right. She meets Deepak before that. So she's sitting at the ghat, she still can't gather the courage to go to his house, aur wo phone kar rahi hai aur wo soch rahi hai jaun nahi jaun, and she finds this guy sitting behind her jo usse baat karta hai aur wo usse usko courage aata hai, and she goes and she knocks on the door opens, she goes inside, and that's where the film ends in the original or the first version we had. Aadhe log ye bol rahe hain ki aapne milwaya kyun, aur aadhe log ye bhi bol rahe hain ki aapne milwaya kyun nahi. Seriously mujhe kaiyon ne bola ki wo utna vek kyun choda, why wo unko milwa dete. So there are both sides to the coin. Haan nahi wahi ab wo which alternate. हाँ नहीं वही वो तो आपके अंदर है. अभी नोलान ने आज तक नहीं बताया लट्टू गिरा कि नहीं गिरा. बताया हम क्यों बताएं, आप खुद सोचो कहाँ जा रहे हैं, क्या हो रहा है, वो तो मतलब एंड इट्स इन योर हेड. अल्टीमेटली गिरा नहीं गिरा या मिले या नहीं मिले, इट्स योर इंटरप्रिटेशन एंड दैट इज ट्रू वॉट एवर इट इज. But at the same time, to answer your question, if I take that seriously as a, like, it's a criticism, yes, ki wo dono, tumko bhi bolna padega. No, I really think that, it might come out as contrivance to some, but I really think the way you've structured the screenplay, it was like a Hindi novel. Yeah. So in that sense, I don't think it's perfectly fair to have that coincidence there, I think. See, Sanjay Mishra was supposed to play one of the characters, and Manoj Bajpayee actually wanted him to do the Deepak's father character. But he was dilly-dallying, he wanted to do Sadhya's character. So he badly wanted to be part of the film, but somehow his dates didn't work out. So went and told Sanjay Mishra ji that, you know, this is the thing. Actually, Varun's idea was that, you know, let's try him also, because he had seen Aankho Dekhi that time. And he said he's very good.
And I was also very interested because, you know, you keep seeing Sanjay Mishra in this atypical, very comic characters all through the while, and he's a great, great actor. So the time when I went and narrated to him, he's a very interesting person as an actor to approach, because he doesn't think at all. He's like, he just goes with the flow. He's not like he comes up with too much method, too much yeah, too much nothing. No, he's very simple that way. So I narrated. Halfway through the narration, he started speaking in Bhojpuri. Then he opened up some Bismillah Khan and all these LPs that he had of Banaras. Then he narrated some story about Banaras. So he connected with the soul of the film, and that's it. That was it, how he came on board. And then there was no looking back with him. So the international cut, mein basically there are three scenes which are primarily not there, which itself makes up to the 6 minutes thing. One is the Bhujawala scene, jo pehli bar Shalu se milta hai, boy meets girl. And second scene is jo Devi jo jati hai Yadav coaching center mein saman lene. And third wala jo Sadhya ka final scene hai, where they are having lunch together and parallelly intercut with the match sequence. Wo wala sequence mein khali match tha international mein. We didn't have Sadhya ka. So Sadhya gets over at the Kheer sequence itself. And so these were like primarily three things, and there were like little bit here and there, thoda sa. No, but there's a big change actually. We wanted to give as much importance to them, and when we were putting that, we were digressing from the central theme of the things. When it was written on the paper, it was working fine, but when we actually put it together, it was taking away from Deepak and from Richa's. No. The international cut only has the brother ka, just the portion of the selling thing. Because primarily what we felt was it was coming in between their love story, which is what the emotion was breaking down. And the emotion getting digressed with the whole process of Deepak, because the grief, we wanted to be one thing. Earlier we thought ki with two sort of thoughts coming together it would help and everything. But with just like this one singular thought, it was more effective. You know, the director is too attached to that thing. So some of the scenes I wanted to retain, and he knew it beforehand that that scene is not going to work. But he would still let me keep it. And he would knew that over time, I would realize that maybe it's not required. So that I give that credit to him, because, you know, a lot of editors have this thing that, you know, no, it's not going to work. I give it to, it's not going to work. But he made me learn through the process that this scene over time will realize that it's not required. Simple tip hai jo main follow karta hu wo ye hai ki music director generally yahan hota hai aaj ki tarikh mein music director aapko tune deta hai aur aap us pe likhte hain. Masaan mein aisa nahi hua, lekin iske alawa Dam Laga Ke Hai Sha, Gangs of Wasseypur mein aadhe gaane tune pehle thi aur baad mein likhe gaye, ya Aankhon Dekhi mein sare gaano ki tunes pehle thi aur baad mein likhe gaye. ट्यून में ले जाता हूँ और उसको सुनता रहता हूँ, और हफ्ते दस दिन हफ्ता कम से कम सुनता हूँ, तब तक जब तक वो मुझे ये नहीं लगे कि गाइड के गानों जितना सुपर हिट गाना है, मतलब वैसा कि घुस जाए दिमाग में. नहीं नहीं, मतलब घुस जाता है दिमाग में, उसके बाद वो बजाना नहीं पड़ता आपको, एक एक बीट उसकी याद रहती है, जैसे कि किसी ग्रेट गाने की आपको याद रहे, बाद में बहुत पछताना पड़ता है उसको निकालने के लिए अपने अंदर से. बट आप हफ्ते भर सुनते रहें, आप उसको उसके बाद बंद कर दें, एंड व्हेन यू नो एवरी बीट ऑफ द सॉन्ग देन यू स्टार्ट राइटिंग, इंस्टेड ऑफ ट्राइंग टू राइट एज यू गो. अच्छा एक लाइन सुनी, अब एक लाइन लिखी, दो लाइन सुनी, वैसा नहीं. कविताएं और गाने दो अलग चीज़ें हैं एकदम, क्योंकि गानों में तो मतलब आपको 50 कंस्ट्रेंट होते हैं. कविता तो है कि आप खुला आसमान, खुला मैदान है, आप जो लिखना चाहें, जिस मीटर पे, जिस बात पे लिखना चाहें. गानों में सिचुएशन होती है, एक ट्यून होती है, एक डायरेक्टर का ब्रीफ होता है, और एक मीटर, जो भी वो सारी चीज़ें होती हैं, वो सबको जोड़ के गाना बहुत टेक्निकल है. इट्स अ टेक्निकल थिंग वेरी. जब तक आप लिखोगे नहीं किसी ट्यून पे, आपको पता नहीं चलेगा कि आप लिख सकते हो कि नहीं. आप बहुत अच्छी अच्छी कविताएं लिखते हो, और मतलब इवन मैं बोल रहा हूँ जो प्रॉपर कवि हैं, जिनकी 10 कविताओं की किताबें आ चुकी हैं, उनको भी कई बार मुश्किल होती है गाने लिखने में, क्योंकि गाना अलग ही चीज़ है. मतलब वो अलग, वो टेक्निकल चीज़ ज़्यादा है, वो क्राफ्ट ज़्यादा है, कविता आर्ट ज़्यादा है. तो वो आर्ट और क्राफ्ट आपका, या तो दोनों में आपका एक बेसिक समझ बहुत अच्छी हो तो आप दोनों को जोड़ सकते हो, लेकिन
मुश्किल होता है, मतलब कविता से उसको मत जोड़ें, मैं बस इतना कह रहा हूँ। आप लिख सकते हैं, हो सकता है आप दोनों लिख सकते हो सकता है आप गाने बहुत ज़्यादा अच्छे, कई लोग हैं जो गाने बहुत अच्छे लिखते हैं, उनकी कविताएं आप पढ़ लीजिए, कई मतलब खैर मैं नाम अभी नहीं लूँगा, लेकिन हैं, और वो दो अलग चीज़ें हैं, बस उसका कोर एक है कि उसमें एक थॉट होना चाहिए जिसमें थोड़ी सी राइम होनी चाहिए, लेकिन बाकी हज़ार कंस्ट्रेंट है। और सबसे बड़ी कंस्ट्रेंट है ईगो कुछ लोगों की, जो म्यूजिक डायरेक्टर और डायरेक्टर, वो तो मतलब इन सब के परे है, उससे भी जूझना एक अलग गेम है। सी झोंटा इज नॉट एन एक्टर, हिज नेम इज निखिल सहनी, एंड ही यूज्ड टू ओनली वर्क जब उसका मूड करता था, और बहुत मूडी लड़का है वो, तो जब उसका मूड नहीं होता था ना तो उसको कितना भी करा वो नहीं करता। सो देयर आर सम सीन्स व्हिच ए डिडंट फिट इन विद द नैरेटिव, और मे बी देवर रेपिटेटिव, एंड समटाइम्स इट यूज टू शो दैट ही इज ईदर एक्टिंग और लुकिंग इन टू द कैमरा। इफ यू सी वी नेवर स्टे विद हिम ऑन सर्टन थिंग्स बिकॉज एज सून एज ही सेज अ डायलॉग ही कीप्स डूइंग लाइक दिस, सो यू कैंट होल्ड अ शॉट ऑन हिम, सो इट हैज टू बी ऑलवेज डायलॉग टू डायलॉग कट। So I mean the way Nitin has kind of salvaged his thing, so we, that was a constraint that we could not use him to the full extent, but the way it's come out now, I think it's succinct enough to actually make a point. This specific thing that they, the way they hold him and they're beating his buttocks and all that, I saw a woman, a lady cop who actually did this to a boy. So these kind of, and also the way that how these cops would not go to the girl because it's not allowed, like only a female cop can actually touch the girl, and so many things, you know, like the he's shooting but he's not shooting actually, whatever, and he's still threatening, this kind of insinuation that people keep doing, and the whole scare tactic, you know, like I'm going to call your father. नहीं नहीं कविता से ही आया, क्योंकि वो मैं इस फिल्म के गाने नहीं लिखना चाहता था और मैं किसी और से लिखवाना भी नहीं चाहता था, मैं चाहता था कि हम किसी महान कवि की कविताएं ले लें या दो तीन महान कवियों की कविताएं ले लें और उसको कर दें, क्योंकि खुद लिखने का कॉन्फिडेंस नहीं था मुझ में, या जो एक एक्सपेक्टेशंस का बर्डन होता है वो बहुत ज़्यादा था, और दूसरे को देने के लिए ईगो बहुत छोटा होना चाहिए, वो नहीं था। तो फिर मैंने सोचा कि अच्छे अच्छे कवियों को ढूंढते हैं और उनको, जिनकी हम इज्जत करते हैं, डायरेक्टली उनको लेते हैं, और उदय प्रकाश जी की एक कविता थी सबसे पहले हमने उससे शुरू किया था, ये वाला गाना जो फाइनली तू किसी रेल से हुआ, तो एक उदय प्रकाश की कविता है कुछ बन जाते हैं, बहुत ही सुंदर कविता है, मतलब इतने सुंदर उसमें मेटाफर हैं, आप ढूंढिए, मेरे को पूरी याद नहीं है और मैं अधूरी नहीं सुनाना चाहता, नहीं लेकिन उसमें अल्टीमेटली वो मुक्त छंद था तो वो कंपोज करना बहुत मुश्किल था, तो वो नहीं यार वो कुछ नहीं, रट प्लीज उसको इंसल्ट मत कर, नहीं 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 डोंट, नो नो सीरियसली नहीं, कोई नहीं बोलेगा, डोंट, मतलब दैट पोयम इज लाइक कहाँ और वो क्या, वो गाना है छिछोरा गाना, नहीं प्लीज, नहीं नहीं इट्स नॉट एट ऑल, आई मीन यू कैंसल्ड इट फॉर दैट रीजन, बट इंडियन ओशन सिंपली सेड दे कांट कंपोज इट बिकॉज इट्स इन मुक्त छंद, हम नहीं कर सकते, वही वो था नहीं, वो बैठ नहीं रहा था, तो फिर हम और कहीं घूमे और ढूंढना शुरू किया मैंने, और ये वाली लाइन बहुत सालों से अटकी हुई थी दिमाग में, और बहुत ही सुंदर लाइन है, प्लस हम लोग चाह रहे थे, अगर इनफैक्ट अगर वो नहीं इस्तेमाल हुआ होता, हमरी अटरिया पे आओ आओ बलम्बा देखा देखी हो तनिक हो जाए, वो अगर नहीं इस्तेमाल हुआ होता 2 साल पहले डेढ़ इश्किया में, तो हम शायद मैं कोशिश करता कि हाँ इसको इस्तेमाल कर लेते हैं किसी तरह से, क्योंकि चाहिए वही था, वो देखा देखी तनिक हुई जाए वाला फील चाहिए था, वो जा रहे हैं और वो सब है, और उसमें ही तू किसी रेल सी गुजरती है, वो गुजरने का एक फील आ गया, और धीरे धीरे वो बैठती गई चीज़ें, क्योंकि हमने सोचा था उसको रेलवे में काम कराएंगे, और ब्रिज पूरी फिल्म में एक दिख रहा है पीछे, वो सारे छोटे छोटे मोटिव जुड़ते गए, एंड इट जस्ट कि, लेकिन उस गज़ल में बाकी बहुत पॉलिटिकल शेर हैं, एक बाजू उखड़ गया जब से और ज़्यादा वजन उठाता हूँ, ये सब नहीं आ सकता, हाँ हाँ गज़ल शुरू होती है, मैं जिसे ओढ़ता बिछाता हूँ वो गज़ल आपको सुनाता हूँ, तो वो बहुत सारे शेर थे जो नहीं जाते थे, इनफैक्ट यही एक शेर था जो बहुत न्यूट्रल था और हमारी सिचुएशन के साथ था, तो फिर अल्टीमेटली यही हुआ कि जो मैं नहीं चाहता था कि मैं लिखूं, लिखना पड़ा इसके आगे, तो
तो वो दुष्यंत कुमार जी की जो कविता है, गजल है, वहाँ से शुरू हुआ और यहाँ पहुँचा। That was never subtle, but so I just picked up all the books that I had and I said Raag Darbari, theek hai. And also, he's a friend of ours, it's his favorite book also. So Raag Darbari ke character pe ek naam hai film mein, Rupan. To ek dost ka naam Rupan wahin se hai, Raag Darbari se. To wo bhi tha. और दूसरा हम लोगों ने सोचा था जितने भी ज़्यादा रेफरेंस आ सकें, जैसे कि उसके बाप का नाम रामधारी अग्रवाल है तो वो रामधारी दिनकर से है, तो वो इस तरह के तो वो क्या वो बचकानी हरकतें हैं वैसे, लेकिन ठीक है, मतलब मजाक का कुछ तो नाम रखना ही है। अब हम उसकी जगह अगर अनिल अग्रवाल रख देते तो किसी को कुछ नहीं मिलता, इसमें कम से कम हमको कुछ मिला। हमें जैसे विक्रम मल्ला है विच वॉज फॉर बैंडेड क्वीन, हाँ तो वो एक वो और विक्रम मोटवाने के लिए नहीं, आई होप इज वाचिंग। और एक संध्या जो कैरेक्टर है ना, वो एक्चुअली थ्रू आउट द फिल्म इज रीडिंग, दीवार में खिड़की रहती थी बट वो कहीं आ नहीं पाया, तो वो विनोद कुमार शुक्ल से ही वो कैरेक्टर इंस्पायर्ड है, वो दीवार में खिड़की रहती थी से ही वो कैरेक्टर इंस्पायर्ड है जो अपने पिता के साथ अकेला रहता है, मतलब उस घर में वो दोनों रहते हैं और दोनों ही अकेले रहते हैं, ऑलमोस्ट उस नॉवेल का फील है। दैट होल सीन, द सीन यू सी इन द फिल्म इज इंप्रोवाइज्ड एंड द सीन आई रोट इज नॉट देयर इन द फिल्म, वी विल पुट दैट इन डीवीडी आई होप, एंड दैट्स लाइक इट टर्नड आउट ग्रेट, बट फॉर मी इट्स लाइक द डिफीट ऑफ अ राइटर, क्योंकि मैंने मुझे वो बहुत अच्छा लगता था जो मैंने लिखा था, वो फेवरेट सीन था, एक्चुअली हम सबका फेवरेट सीन है वो। हाँ वो फेवरेट सीन है, रियली लॉन्ग, सो इट वाज जस्ट लाइक कि मैंने रनवे लिखा है और उसके बाद जो आसमान है वो दीपक ने लिखा और दीपक और बाकी एक्टर्स ने, और उसमें वो उड़ गए और वो रनवे नहीं दिखता है आपको, लेकिन लेकिन वो इमोशन जो उस सीन का आता है वो मतलब वहाँ तक हम सोच रहे थे शूट करेंगे। एक नीरज की आदत है कि कट नहीं बोलता है, which is why we have that scene in the film, you know, वो आदत नहीं होती तो वो सीन हमारे पास नहीं होता। Yeah, because actually before start I realized that he was quite drunk at that point, because he was going like that, he couldn't stay for a longer time, and I said the first shot will not go with the wide, the mids and everything, we'll directly go with a close shot, and before the take I told Vicky that, Vicky, forget lines, forget everything that we are here, what not, because actually he was following a method model to go around, and he was genuinely in grief at that point and he was believing in what was going in his life, and I said you forget lines, forget everything, you just go on, I'll cut the way I wanted, I'll pick up whatever I want, but don't stop yourself. The first shot he did was that 6-minute take where he not even, you must have heard what he said, he also mentioned he started searching for his Babuji. He keeps searching for Bauji, Bau kahan hai, Bau, Bau kidhar hai, and then he is calling his brother out, and then he did a lot of things in that take, and after that I think more than half the crew actually was crying. वो दोस्त भी आके जो बोल रहे हैं बहुत मारेंगे तुमको, फिर दूसरा बोल रहा है गाड़ी की चाबी ले ले, क्योंकि कट नहीं हुआ था किसी को बोला और सब इमोशनल हो गए थे और सब उसको रोक रहे थे, तो उनके दिमाग में खुद से वो लाइनें आई, दोस्तों की लाइनें भी, इसकी भी लाइन थी, वो तू किसी रेल से गुजरती है, वो सारी लाइनें जो हैं वो सब दीपक ने इम्प्रोवाइज की हैं, एंड बिकॉज ऑफ यू नो द मेथड ही एंड विकी काइंड ऑफ गॉट इनटू दिस मेथड एंड फाउंड दैट सीन टू गो अराउंड, एंड ही वाज जेन्युइनली इन ग्रीफ एट दैट पॉइंट, एंड ही वाज बिलीविंग इन व्हाट वाज गोइंग इन हिज लाइफ, एंड आई सेड यू फॉरगेट लाइंस, फॉरगेट एवरीथिंग, यू जस्ट गो ऑन, I'll cut the way I wanted, I'll pick up whatever I want, but don't stop yourself. The first shot he did was that 6-minute take where he not even, you must have heard what he said. He also mentioned, then he started searching for his Babuji. He keeps searching for Babuji, Bau kahan hai, Bau, Bau kidhar hai, and then he's calling his brother out, and then he did a lot of things in that take, and
and after that I think half, more than half the crew actually was crying. सारे वो दोस्त भी आके जो बोल रहे हैं बहुत मारेंगे तुमको, फिर दूसरा बोल रहा है गाड़ी की चाबी ले ले क्योंकि कट नहीं हुआ था, किसी को बोला नहीं, और सब इमोशनल हो गए थे और सब उसको रोक रहे थे, तो उनके दिमाग में खुद से वो लाइनें आई, दोस्तों की लाइनें भी, इसकी भी लाइन की, वो तू किसी रेल से गुजरती है, वो सारी लाइनें जो है वो सब दीपक ने इम्प्रोवाइज की हैं, एंड बिकॉज ऑफ यू नो द मेथड ही एंड विक्की काइंड ऑफ गॉट इनटू दिस method and found that scene. KK. Yeah, he's a Bombay actor. He's very very good. Trust me, and he has amazing stories. He's too good. His name is Sridhar Dubey. This I think you should. Okay, Bhor. हाँ, क्यों उसका वो टेम्पो क्यों चेंज किया? टेम्पो तो नाव वाला टेम्पो हमको चाहिए था, जितनी धीरे नाव चल रही थी उतनी धीरे गाना होना, दूसरा तो बहुत तेज है. दूसरा उसका जो जो थीम है गाने का जो है भोर, इट्स अबाउट सेट, वो है उसकी लाइनें हैं कि एक जा बैठा एक डाल है ना, क्या है पहली लाइन, भोर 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 एक उड़ता पंछी जा बैठा एक डाल, विच इज काउंटर इंट्यूटिव एंड जस्ट द ऑपोजिट ऑफ वॉट यू वुड एक्सपेक्ट. सुबह उड़ी, सुबह होती है तो पंछी उड़ते हैं, सुबह हुई और पंछी उड़ने की जगह एक जाल पे डाल पे जाके बैठ गया. कैसा ऐसा कौन सा गगन में उड़ू जो इस डाल से बेहतर है? सो इट्स सिंपली अबाउट फाइंडिंग पीस, यू नो, इंस्टेड ऑफ फॉलोइंग योर इंस्टिंक्ट ऑफ जो कि कस्तूरी में है, जो कि खोज रहे हो तुम इधर उधर, दुनिया खोज रहे हो, सब कुछ तुम्हें कहीं कुछ नहीं मिल रहा. इट्स अबाउट फाइंडिंग पीस विच इज़ वेरी वेरी ब्यूटीफुल. मेरे को लगता नहीं है कि ऐसा कोई और गाना है जिसमें पंछी को लेके इस तरह से इस्तेमाल किया है, क्योंकि पंछी को हमेशा हम फ्रीडम और फ्रीडम का एक जो हमने आइडिया बनाया हुआ है कि मतलब उड़ते रहो, फ्रीडम तो चॉइस में है ना, द चॉइस इज सिंपली मैं नहीं उड़ूंगा, वो इसके साथ पता लगता है कि कैसे उड़ना है, तुम छटपटाना छोड़ दो. हाँ, तो वही, वो दोनों कैरेक्टर्स को पीस मिल गया ना एक तरह से, हमारे उस तब मतलब जिस कॉन्फ्लिक्ट से हमने दोनों की जिंदगी बर्बाद की थी, वो दोनों से वो लोग निकल गए और अब उनको पीस मिल गया. जब एक बार उड़ना आ गया फिर छटपटाने की जरूरत नहीं है, सो दैट इज द होल आइडिया बिहाइंड दैट. एंड ऑल्सो देयर वर, आई वांट टू मेंशन द टू अल्टरनेटिव्स दैट वी वर थिंकिंग इंस्टेड ऑफ भोर, बिफोर भोर केम इन, वन वॉज उड़ जाएगा वे कुमार गंधर्व एंड द अदर वाज केके शुक्लाज हम परदेश पंछी बाबा, ये आप सुनना जाके सीरियसली, विल गो इन ट्रांस दैट सॉन्ग, दैट एक्चुअली दैट सॉन्ग वाज द वन बिफोर शूटिंग दीपक, दैट सीन वेर ही ब्रेक्स डाउन, टू गेट सो मेनी टाइम्स आई हैव हर्ड द सॉन्ग जस्ट टू गेट इंस्पायर्ड, दैट वाज माय थिंग टू गेट क्लोजर टू दीपक. He is this blue-eyed boy. He doesn't need to pitch. Okay, anyway. Yeah. So I want to know the process. Like, there was no pitch actually. I mean, Anurag was not like the person we had to pitch to make this film happen. He was championing it. After the script, we kept chasing him to read the script. He didn't. And I think last can when he went to lunchbox ke time pe, he had gone there. And there he read the script and he wanted to, at that time he wanted to produce the film by himself. And he said, I've given up producing, but this is the one film that I want to produce by himself. And he wanted to start a company at that time. And wo hote hote there, we found an EP, we got an EP who would kind of structure the whole company that he wanted to start for this film. Sadly, I got stood up by this EP for a really long time. And then, however, Phantom happened and all these things happened. अनुराग के साथ वो सुना है, वो महाभारत में वो कर्ण वापस आता है नहा के और तो जो भी उसके सामने दिखता है वो कुछ भी मांग लेता है तो वो दे देता है.
तो अनुराग के साथ ऐसा ही है, बहुत इंस्टिंक्टिव है ही. आई मीन ऐसा भी हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा डिजर्विंग हो और आप हज़ार बार उससे मिलो और वो बोले कि नहीं अभी टाइम नहीं है, अभी ये नहीं है वो नहीं है. एंड इट्स जस्ट सम मूड विच क्लिक्स इनसाइड हिम एंड सम पर्सन विच क्लिक्स एंड ही सेज अच्छा चलो काम शुरू करते हैं. एंड देन ही वर्क्स ऑन द पर्सन, ही गिव्स इनफ चांसेस एंड ऑल. बट इट्स आई थिंक फॉर मी इट्स वेरी रैंडम द वे ही चूजेस पीपल टू वर्क विथ. बट वंस ही पुट्स द फेथ इन यू एज एज एन आर्टिस्ट, उसके बाद ही गिव्स सो मच फ्रीडम एंड सो मच यू नो थिंग्स टू डू. लाइक आप सब कुछ सीख जाते हो. जो किस्मत वाले हैं मुझे ऐसा लगता है कि दे गेट टू लर्न फ्रॉम हिम विच इज वेरी, ही इज वन ऑफ द वेरी फ्यू पीपल इन बॉम्बे हु आर नॉट इनसिक्योर अबाउट देयर आर्ट और क्राफ्ट. यू नो वो बिल्कुल वो नहीं है कि ये होता है ना कि कुछ चीज़ें बचा के रख लो या कुछ चीज़ें पूरी मत बताओ या बताओ तो उसमें क्रेडिट ले लो या वो सब नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है. एंड वंस ही थिंक्स कि ये आदमी को इस काम के लिए लिया है तो वो तुम ही को करना है, देन ही वॉन्ट इंटरफेयर एट ऑल वन अनटिल यू फिनिश दैट जॉब. यू नो जो बाकी सबके साथ होता है कि आपको लिया भी है काम के लिए उसके बाद वो हर स्टेप पे बताते हैं ऐसे करना है ये करना वो करना, वो नहीं है. सो यू लर्न ऑन योर ओन एंड वंस यू लर्न एंड इफ इट वर्क्स, लाइक फॉर मी गैंग्स ऑफ वासेपुर वर्क एंड मी एंड स्नेहा डिड एवरीथिंग ऑन आर ओन. पूरे मतलब 27 गाने थे एल्बम में और हम लोगों ने, अनुराग ने कोई ब्रीफ भी नहीं दिया था, स्क्रिप्ट दी थी और वही ब्रीफ थी. उसके बाद वो बना दिए तो इट जस्ट गेव मी इनफ कॉन्फिडेंस कि मैं किसी डायरेक्टर को बोल सकता हूँ कि यू नो ये गट फील है और ये सही है बिकॉज इट हैज़ हैपेंड. ये कॉमन नोशन है कि ही इज लाइक वेरी नाइस टू वर्क विद, बट ट्रस्ट मी अ लॉट ऑफ पीपल हियर विल अग्री दैट इज द मोस्ट डिफिकल्ट टू वर्क विद बिकॉज एक्सट्रीमली इम्पेशेंट, एक्सट्रीमली रैंडम. And to match up to those levels, it's you constantly you have to forget your own personal life, your anything that you're doing at any point, and to live up to those expectations very difficult. I mean, the whole thing happened about how I quit my corporate life, and he made a phone call and all that jazz is long story. Google that story. So it's very lot of internet. So 2.5 years I worked, and then he actually started believing that I could do something only when he saw my short film that I made. Because he told me that, he admitted, he said, Neeraj, I will be honest with you, I really thought that you're the one of those boring corporate a-holes that you know, who would be like, chalo yaar, kuch karne ko nahi mila, toh I'll come and do it. So I thought you will be this very vaisa guy. But I'm seeing in a very different light. So he doesn't give you the right thing very easily. He really, really tests you. He actually puts obstacles for you. So that, because he also seen a lot of obstacles, he's never made it easy for us. He's always made it self-critical. We've always have been critical. I know so many is looking at me that stop giving so much importance to it. हमने लिस्ट बना के दी थी, जो एक पूरी टीम थी, जो 10 लोग थे जिसमें वोट कर रहे थे कि कौन सा अच्छा टाइटल है, और उसमें हमारा लिस्ट खत्म हो गई. फिर हमने सोचा अच्छा एक गंदा देते हैं ना क्लाइंट को कि अच्छा ताकि उसको बाकी अच्छे लगे, तो उसमें हमने मसान डाला, वही सिलेक्ट हो गया. और सबने मसान पे वोट कर दिया, पता नहीं कैसे कर दिया. और उसके बाद हम ही ने लिस्ट में दिया था, तो अब हम भूल नहीं सकते थे कि ये तो खराब है यार, बोले आप ही ने दिया है, कैसे हो सकता है. हाँ, आइडिया दिया था मसान का स्वानंद ने, कि एक भजन है छन्नूलाल मिश्रा ने गाया है, वैसे तो पुराना भजन है, खेले मसाने में होली दिगंबर विच सेलिब्रेट्स मसान. सो वो सेलिब्रेशन की वजह से हमको लगा ठीक है, हमारे फिल्म नेगेटिव तो नहीं है मसान को लेके, एक सेलिब्रेशन या एक जो भी फिलोसॉफिकल लुक है बट नेगेटिव नहीं है, तो वहां से आया. तो ओके, आई थिंक लास्ट सवाल हो गया. थैंक यू.